भाई फिर से आ गए हम ट्रायम के सर्विस सेंटर पे। 10 दिन में तीसरी बार आना पड़ रहा है। उनके मैनेजर को मैसेज आया हुआ था कि सर्विस सेंटर के अंदर किसी को वीडियोस या फोटोज़ लेने की परमिशन मत देना। तो वेलकम बैक टू माय चैनल। तो जैसे आपको पता है अपने ट्रायम स्पीड की रनिंग सर्विस हो चुकी थी और उसके बाद इसका फ्रंट वाला सस्पेंसन जो ये वाला था ये लीक हो रहा था, इसे रिपेयर करा के मैं आया था। अभी कुछ ही दिन हुए थे, कुछ दिन क्या ऑलमोस्ट एक दिन ही हो रहा है। और उसी दिन मैंने इसका ECU भी अपडेट कराया था। ECU अपडेट कराने के बाद क्या हुआ ना, यहाँ से आवाज़ें आ रही है क्रैंकलिंग की, रैकलिंग से साउंड आ रही है। तो मैंने वहाँ पे ट्रायम्फ में वीडियो डाली थी और उन्होंने कहा था कि आज आने को, तो आज चलते हैं। उससे पहले मैं आपको एक बार इसकी साउंड सुना देता हूँ, आपको साउंड से ही ना वो फील आ जाएगा। देखो ये रैटलिंग साउंड आ रही है आपको, अभी हल्की हल्की है लेकिन ये आने लगेगी। ये होगी अभी भी, ये हल्की हल्की नॉइज़ आती ही रहेगी। और मैंने वीडियोस देखी हैं कि ECU अपडेट के बाद ना जनरली लोगों के पास ये प्रॉब्लम जा रही है। और ये जो साउंड है ना ये हल्का हल्का आ रहा है, लेकिन इससे इंजन में कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। लेकिन ये साउंड अच्छी नहीं लगती है कि अगर आप एक 3-3.5 लाख की बाइक लो, और ट्रायम्फ जैसी बाइक जो कि अपने क्वालिटी के लिए जानी जाती है, और कोई भी नॉर्मल इंसान होगा ना वो उसे पता चल जाता है जब बाइक आपकी अच्छी से गर्म होगी ना तो वो साउंड बढ़ती चली जाएगी, जिस कारण से फिर अच्छा नहीं लगता है। और जब इसका सॉल्यूशन है अपने पास और आज का समय भी है तो ठीक कराने में क्या दिक्कत है। वैसे आज सैटरडे है, भीड़ भाड़ थोड़ी सी कम होनी चाहिए। चलो भाई पहले पेट्रोल डलवा लिया जाए। चलो भाई, अपनी गाड़ी तो फुल हो गई। हाँ, और पिछले 10 दिनों में तीसरी दफ़ा हम लोग जंक्शन पर हैं। अपना झंडा शान से लहरा रहा है, हवा बहुत कम चल रही है। और महावीर मंदिर में आप भीड़ देख ही सकते हैं, आज भीड़ है, पुलिस भी है, क्या बात है। फुल चेकिंग चल रही है भाई। आज बिहार दिवस है ना, तो आज इसलिए चेकिंग भी टाइट है और लोग थोड़े से कम मुझे लग रहे हैं, लेकिन जाम तो है ही, ट्रैफिक है। तो फाइनली हमारी इंजन चेक लाइट जो है वो बंद हो चुकी है। मेरा ध्यान अभी इस पर गया है, तो इंजन चेक लाइट तो सही हो चुकी है। अपने को बस अब ये रैटलिंग साउंड का कुछ करवाना है, बाकी सब ठीक है। और उस दिन जो मैंने USD फोक्स अपने ठीक करवाए ना, उसका अभी तक उन्होंने जॉब कार्ड बंद नहीं किया है। मे बी वो अभी उसमें हो, क्या कहते हैं, प्रोसेस में हो, इसीलिए। और ये है हनुमान मंदिर। भाई फिर से आ गए हम ट्रायम के सर्विस सेंटर पे। राज भाई अभी देख के हंसेंगे हमें। भाई पिछले 10 दिनों में ना ये तीसरी बार है। हम बोले थे ना यही इंसान है, 10 दिन में तीसरी बार आना पड़ रहा है। देखिए क्या है।
हाँ तो भाई सीन ऐसा है मैंने 2-3 दिन ना ट्रायम के सर्विस सेंटर में वीडियोस बना दी। तो आज उनके यहाँ उनके मैनेजर को मैसेज आया हुआ था कि सर्विस सेंटर के अंदर किसी को वीडियोस या फ़ोटोज़ लेने की परमिशन मत देना। अब भाई बात ऐसी है कि मैं तो सर्विस का रिव्यू अच्छा ही दे रहा था क्योंकि मुझे अभी तक सर्विस बढ़िया मिल रही थी, ठीक है। अब ये किस लिए है मुझे नहीं पता, क्योंकि मुझे तो ऐसा कुछ खास लगा भी नहीं था। लेकिन अगर आपको ऐसा लग रहा है कि मैं तारीफ़ नहीं कर रहा हूँ तो ये तो गलत है। मतलब ठीक है, अब आपकी जो भी पॉलिसीज़ हैं, लेकिन मैं अपनी बाइक लेकर गया था, उन्होंने सॉल्व कर दी। सॉल्व मतलब अभी कुछ साउंड आया नहीं वहाँ पे, तो उन्होंने कहा कि अभी कोई दिक्कत नहीं है, आप चलाओ और जल्दी ही इससे बढ़िया सी ट्रिप होने वाली है, तो देख लेते हैं। तो फाइनली हम लोग घर आ चुके हैं। भूख लगी है बहुत तेज़ से, देखते हैं कुछ बाहर से ही खाना पड़ेगा। लेकिन बात ऐसी है कि अपनी गाड़ी अब हो गई है सही सलामत, ठीक है, अब कुछ भी करने की ज़रूरत है नहीं बीच में। तो फाइनली हम लोग आ चुके हैं वापस अपनी बाइक में। अब मैं आपको अगर साउंड सुनाऊं तो आपने देखा था पहले ये कैसी साउंड कर रही थी, और अब मैं आपको साउंड सुनाता हूँ। आप कोई भी नॉइज़ नहीं है यहाँ से, आप क्लियरली देख सकते हो यहाँ से कोई भी नॉइज़ नहीं है।